अपना लक्ष्य खुद तय करो और प्रयास करो। तुम गिरोगे फिर उठना, फिर गिरोगे फिर उठना, फिर गिरोगे फिर उठना। मत रुकना, मत थकना, लगातार चलते रहना। लक्ष्य निश्चित तुम्हारा है। जुनून आपसे वो करवाता है जो आप नहीं कर सकते। हौसला आपसे वो करवाता है जो आप करना चाहते हैं। अनुभव आपसे वो करवाता है जो आपको करना चाहिए। कभी परिस्थितियों के हाथों की कठपुतली ना बने, क्योंकि आप हालात बदलने का दम रखते हैं। जैसे ही भय आपके करीब आए, उस पर आक्रमण कर उसे नष्ट कर दीजिए। भीड़ का हिस्सा नहीं, किस्सा बनो। कहो उसी से जो कहे ना किसी से, मांगो उसी से जो दे दे खुशी से, चाहो उसे जो मिले किस्मत से, दोस्ती करो उसी से जो निभाए हंसी से। जवाब दूं तो बहस, चुप रहूं तो गरूर। ये क्या हो रहा है इस जिंदगी में। अपने आप को किसी भी काम में व्यस्त रखें, क्योंकि व्यस्त आदमी को दुखी होने का समय नहीं मिलता। आजकल लोग समझते कम और समझाते ज़्यादा हैं, इसीलिए तो रिश्ते सुलझते कम और उलझते ज़्यादा है। नफरतों के शहर में चालाकियों के डेरे हैं। यहाँ वो लोग रहते हैं जो तेरे मुंह पर तेरे हैं और मेरे मुंह पर मेरे हैं। इतना भी आसान नहीं होता अपनी जिंदगी जी पाना। बहुत लोगों को खटकने लगते हैं जब हम खुद को जीने लगते हैं। अपनी गलती को ना मानना एक और गलती होती है। दुनिया में हजारों रिश्ते बनाओ, लेकिन उन हजारों रिश्तों में से एक रिश्ता ऐसा बनाओ कि जब हजारों आपके खिलाफ हों तब भी वह आपके साथ हो। जो मुस्कुरा रहा है उसे दर्द ने पाला होगा, जो चल रहा है उसके पाँव में छाला होगा। बिना संघर्ष के इंसान चमक नहीं सकता, जो जलेगा उसी दिए में तो उजाला होगा। जिंदगी में जोखिम उठाना जरूरी है। जीतने पर आप नेतृत्व कर सकते हैं, हारने की सूरत में दूसरों को दिशा दिखा सकते हैं। संसार में ऐसी कोई समस्या नहीं जो आपकी मन की शक्ति से अधिक शक्तिशाली हो। अपमान करना किसी के स्वभाव में हो सकता है, किंतु सम्मान करना हमारे संस्कार में होना चाहिए। जिंदगी में इतनी शिद्दत से अपना किरदार निभाओ कि पर्दा गिरने के बाद भी तालियां बजती रहें, बजती रहें, बजती रहें। धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें।